अगर किसी से झगड़ा हुआ है तो उसे ये कहो, वैसे तो मैं तुम्हें लेकर हर वक्त परेशान रहता हूँ, लेकिन कुछ दिनों पहले जब हमारे बीच झगड़ा हुआ तो उसके बाद मैं थोड़ा सा सहम सा गया। तुम्हें खोने का डर पहले भी था और अब भी है, लेकिन अब जो है वो पहले से ज्यादा है। मेरा तुम्हें किसी से बात करने को रोकना, किसी लड़के को तुम्हें करीब देखकर चलना, ये सब मुझे कमज़ोर कर देता है। और सबसे ज़्यादा कमज़ोर तो मुझे ये तुम्हारी आंखों का आंसू कर देता, खास करके तब जब वो आंसू मेरी वजह से आए। मैं हर वक्त कोशिश करता हूँ कि झगड़ा ना हो, लेकिन फिर मेरी कोई गलती या मेरी बात तुम्हें बुरी लग जाती और सब बिगड़ जाता है। उस वक्त बस अफसोस रहता है कि ये क्या कर दिया मैंने, अभी तो सब कुछ ठीक हुआ था और फिर मेरी ये गलती ने सब खराब कर दिया। लेकिन मैं वो सारी बातें तुम्हें खोने के डर से कहता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ तुम सिर्फ मेरी हो। लेकिन आजकल के लोग तुम्हारे करीब आने की कोशिश करेंगे, तुम्हारा फ़ायदा उठाएंगे, तुमसे सिर्फ एक मतलब के लिए साथ रहेंगे, एक गहरा अटैचमेंट बनाएंगे और फिर तुमसे दूर चले जाएंगे, तो तुम्हें बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा और शायद तुम्हारे मन में ये बैठ जाएगा कि मैं भी तुम्हारे साथ यही करूँगा। लेकिन नहीं यार, मैं नहीं करूँगा ऐसा कुछ, क्योंकि तुम्हारे बाद या तो अकेला रहना पसंद करूँगा या फिर मरना। तुमसे जो खुशियाँ मिलती हैं मुझे, शायद वो मुझे कोई भी ना दे पाया है और ना ही कभी दे पाएगा। मेरे करीब सिर्फ तुम्हें आने का हक है, मैं ये हक तो किसी राह चलते को भी नहीं देता कि वो मेरे बगल से गुजर जाए। मेरी आंखें सिर्फ तुम्हें देखना पसंद करती, ये खुद ब खुद झुक जाती है जब कोई गैर नजर के सामने आता है। मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि मुझे सिर्फ तेरा साथ चाहिए, न तेरे अलावा और ना ही तुझ जैसी किसी का, सिर्फ और सिर्फ तेरा साथ चाहिए। मैं तो जी भी लूं तेरे बगैर, बस इस दिल की धड़कन और सांसों का भरोसा नहीं, इन्हें तो बस तुम्हारी ही तलब लगी रहती है। जो तुम ना हो तो शायद ये भी मेरा साथ छोड़ दे, बस मेरी कुछ नदानियों को माफ कर दिया करना। आखिर जैसा भी हूँ तो तुम्हारा ही, आई मिस यू।